सो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला भिंडी। उसके लिए पैन में लें ऑयल, जिसको हम अच्छे से गर्म करेंगे और कटी हुई भिंडी उसमें ऐड ऑन करेंगे। फिर थोड़ा उसको अच्छे से हिलाकर उतनी देर तक उसमें मसाले ना डालें जब तक वो थोड़ी सी क्रिस्पी ना हो जाए और ड्राई ना हो जाए। फिर उसमें हम डालेंगे हल्दी, नमक, मिर्च, बेसिक मसाले, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर भुना हुआ मसाला भी उसमें ऐड करें। फिर उसको मिक्स कर ढक कर रख दें, जिससे कि वो बिल्कुल सॉफ्ट मसालेदार भिंडी रेडी। इजी रेसिपीज़ के लिए चैनल को फॉलो करें।